पश्यन्ति यं यगिनो यस्यान्तं नो विदुसुरासुरगणः देवाय तस्मै नमः नाम संकीर्तनम् यस्य सर्वपाप प्रणाशनम् प्रणाम दुःख शमनः त्वं नमामि हरिं परम् हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सर्वाग्रे परमारत्थ गुरुदेव नित्यलीला प्रविष्ट भक्त हृदय वनदेव गोस्वामी महाराज तार चरण कमल वंदना करी तार आशीर्वाद प्रार्थना करी तत्परे दूर दूरान्ते जत श्रोता भक्तगण फेसबुके यूट्यूबे प्रतिदिन प्रोग्राम देखछेन নিজেদের আত্মীয় স্বজনকে জুড়ে নেবেন, সবাইকে শেয়ারও করবেন এবং জানিয়ে দেবেন যে ইউটিউবে মহারাজের হাজার হাজার প্রোগ্রাম রয়েছে, যে প্রোগ্রামগুলো আপনারা দেখলে জীবনের সমস্ত ছন্দ খুঁজে পাবেন, জীবন পথ সুন্দর হবে, কল্যাণময় হবে, আনন্দময় হবে এবং সত্যিকারের মঙ্গলের পথ ক্রমশ এগিয়ে যাবে। তো আমরা অভ্যাস যোগ বা ধ্যান যোগ নিয়ে আলোচনা করছি। প্রথম ভগবান বলছেন, অনাশ্রিত কর্ম ফলম কার্যম কর্ম করোতি য সন্ন্যাসী চ যোগী চ নিরগ্নিরণ চাক্রিয়ম ইয়ং সন্ন্যাসমিতি প্রাহুর্যোগং তং বিদ্ধি পাণ্ডব নুশসংনস্থ সংকল্প যোগী ভবতি কশ্চন। আরুরুক্ষ মুনির যোগং কর্ম কারণ উচ্চতে যোগারুঢ়স্য তস্যৈব সমকারণ উচ্যতে। যদাহীনেন্দ্রিয়ার্থেষু ন কর্মসনু সজ্জতে সর্বসংকল্প সন্ন্যাসী যোগারুঢ়স্য তদুচ্যতে। কাল এর উপরে ব্যাখ্যা করছিলাম, ইসকে উপর কাল ব্যাখ্যা কর রহে থে। যোগারুঢ়স্য তদুচ্যতে, কাঁসনা নেই, যোগারুঢ়স্য তদুচ্যতে, उसे योगारूढ़ कहते हैं जो संकल्प से मुक्त हो गया, मन सुंदर हो गया, बुद्धि सुंदर हो गई, चिंताएं सुंदर हो गई, विचार सुंदर हो गया, सारे मन भावनाएं सुंदर हो गई, तो उसे कहते हैं योगारूढ़। उसे योगारूढ़, योगारूढ़ माने योग में वो प्रतिष्ठित हो गया, যোগে প্রতিষ্ঠিত হয়ে গেছে, তাহলে স্তদ উচ্চতে, উচ্চতে মানে বলা হয়, তাহাকেই যোগারূঢ় বলা হয়। কাকে বলা হয়? যিনি হৃদয়ে সমস্ত বাসনা গ্রন্থিকে ছিন্ন করতে পেরেছেন। বাসনা তো বড় বিচিত্র, জীবের মধ্যে আলস্য, তন্দ্রা, নিদ্রা, ভয়, এসব কিছু জীবের জীবনকে বিচিত্রভাবে প্রভাবিত করে। সেই জন্য এই আলস্য, নিদ্রা, তন্দ্রা আদি জীবনের জন্য অত্যন্ত হানিকারক। সেই জন্য মনে রাখতে হবে যে এই যে জীবন আমরা পেয়েছি, যদি আমরা সবাই জীবনকে সত্য করতে চাই তাহলে যোগে আরূঢ় হতে হবে, যোগে প্রতিষ্ঠিত হতে হবে। যোগ, যোগ কি? যোগ মানে জুড়ে যাও, মনকে জোড়া, বুদ্ধিকে জোড়া, ধ্যানকে জোড়া, চেতনাকে জোড়া, ইচ্ছাকে জোড়া ভগবানের সঙ্গে। ইচ্ছা, একটু জল দাও, কাশছে, একটু জল খেতে দাও, কই যোগারুঢ়স্তদুচ্যতে, তাহলে সেই যোগারূঢ়, তাকেই যোগারূঢ় বলা হবে। যোগারূঢ়স্তদ উচ্চতে,
তাহাকেই যোগারূঢ় বলা হবে। আর উদ্ধরের আত্মন আত্মানম, তুমি তোমার আত্মার দ্বারা নিজেকে উদ্ধার কর। স্বয়ং কা উদ্ধার হমে স্বয়ং কো হি করনা হ্যায়, কোই হমে এসা নেই হ্যায় কি চোটি পকড় কে উপর লেকে ভগবান কে পাস পৌঁছা দে। উদ্ধরের আত্মন আত্মানম, আত্মাকে নিজে উদ্ধার কর। ভাবনা সুন্দর করো, বুদ্ধি সুন্দর করো, সংকল্প সুন্দর করো। উদ্ধারের আত্মন আত্মান খোলা রেনে দেও, এই তো বারবার লোকাকে উদ্ধারের আত্মন আত্মান, তাহলে আত্মার উদ্ধার তুমি তোমার আত্মার উদ্ধার করবে, তার জন্য তোমাকে যত্নশীল হতে হবে। তাহলে তোমার আত্মার উদ্ধার যদি তুমি না করো, তুমি যদি কেউ ভাবো কেউ আমাকে উদ্ধার করে দেবে, এই যে অনেক সময় আমরা বলি গুরু কৃপা না হলে কি করে হবে, সেটা ঠিক কথা, ওটা হচ্ছে শরণাগতির কথা। একটুখানি জল খেয়ে নেব। শরণাগতির কথা মানে শরণাগতি না হলে মানবের ক্রমে উন্নতি হয় না, এই জন্য শরণাগতির কথা। যে তোমা বিনা কারে আমি লইব শরণ, তুমি সর্বেশ্বরেশ্বর ব্রজেন্দ্র নন্দ। তাহলে এটা হচ্ছে শরণাগতি, ভগবানকে স্মরণে রাখার জন্য। প্রভু আর কার স্মরণ নেব উদ্ধার, তাহলে স্মরণ তো আমাকেই করতে হবে। আমি যদি স্মরণ না করি ভগবান কি বলবে, তোমার এই আমারে স্মরণ করছিস না কেন রে, বলতে আসবে না, তাই না? তাহলে আমার আত্মার উদ্ধার আমাকে করতে হবে। তাহলে তোমা বিনা কার আমি লইব স্মরণ, তোমার এটা বা কিসকা শরণ লো, তুমি সব কিছু, তোমারে শরণ মে মে আয়া হুম, তুমি মেরা উদ্ধার করো, তোমারে বিনা মেরা কই নেই হ্যায়, তোমারে বিনা কই নেই হ্যায়। ইয়ে ভগবান কো হাম কেতে হ্যায় কিউ, আপনি হৃদয় কো সুন্দর বানানে কে লিয়ে, প্রভু সে জোড়নে কে লিয়ে। লেকিন ভগবান উদ্ধার করনে নেই আয়েঙ্গে, ও আপনি ভাবনা সুন্দর হো জায়েগি তো তুম আপনি আপ ভগবান কে পাশ পৌঁছ যাও। তোমা বিনা, তাহলে বুঝতে হবে উদ্ধারের আত্মন আত্মানম নাত্মানম ন অবসাদ, আত্মাকে অবসাদগ্রস্ত করিও না, মানে দুঃখী হইও না, আনন্দে থাকো। ন অবসাদ হয়ে অশোক কোথায় গেল, ন অবসাদ হয়ে, তাহলে অবসাদগ্রস্ত হয় না। অবসাদগ্রস্ত হলে আমি দুঃখে থাকলাম, ভগবান বলে থাক যেরকম ভালো লাগে সেরকম থাক, ভগবান তো কিছু বলবে না, ভগবানের দরকার নেই। বলে তুমি দুঃখে থাকো সুখে থাকো, দুঃখের কথা ভেবে ভেবে দুঃখী হও, দুঃখের যত কথা ভেবে ভেবে দুঃখী হও, লোক যত দুঃখের কথা ভাবে তত দুঃখই হয়। দুঃখের কথা ভাবলে কি শুভ হয়, দুঃখের কথা ভাবলে দুঃখ হয় না, দুঃখের কথাগুলো যদি ভাবো তো শুভ হবে। এই জন্য এই জগতে আরতির পরে ভোগ দিতে বলেছি, এক ঘন্টা ধরে ভোগ দিচ্ছ, হ্যাঁ পাষণ্ড একেবারে। তো উদ্ধারের আত্মন আত্মানম আত্মানম ন, এক ঘন্টা মানে বলে এক ঘন্টার বেশি হয়ে গেছে, এক ঘন্টা দেড় ঘন্টা সেবা করতে ক্ষতি। ভগবানের সঙ্গে আত্মার সঙ্গে জুড়ে থাকলে এত ফালতু সময় ভগবানের জন্য দিতে লাগে না, এই সময়টা ধ্যান করলে মঙ্গল হয়। মন্দিরে গিয়ে ঠাকুর আসো নিমন্ত্রণ করে, আসো ঠাকুর, ঠাকুর আসো বলতে হ্যাঁ, হৃদয়ের মধ্যে ভগবান আছেন, ঠাকুর মশাই
बाबा मार श्राद्धे समय बाबा मा के श्राद्ध करवार मने मने चिंता करो बाबा ये आसन दीजिए एसो मा ये आसन दीजिए एसो एखाने ये फूल दाओ एतत् पाद्यम पितृदेव्यै स्वधा पितायै स्वधा एतत् इदम् अर्घम पितायै स्वधा। तो तुम्हें कि भगवान को इरम करवा नहीं भगवान के हृदय थे ध्यान कर एतत् पाद्यम इदम् अर्घम इदम् अश्मनीयम एष धूप एष दीप इदम नैवेद्यम मंत्रेर द्वारा भगवान के ध्यान करते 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 सारा दिन तुम्हारे किए सब शिखिए कौन छागल शिखिए से करे निजे मंदिरे बसे करे जे शिखिए अतक्षण धरे एक घंटा धरे भोग दीते हैं कौन छागले शिखिए तुम्हारे जत सब पदार्थ जी जिंदगी बर्बाद कर फेलवा तुम्हारा तुम्हारे आश्रम डाक कि ना हमें भावते है एक बार ये विशेष करे मने रखते हैं जे उद्धारे आत्मन आत्मानम आत्मानम न अवसादे आत्मा के अवसादग्रस्त करो ना आत्मा के दुखेर समुद्रे निमज्जित करो ना आत्मानम न अवसादे आर आत्माई आत्मार बंधु आत्मई बोझात्मन बंधु आत्मई बो रिपुर आत्मन आत्मा ही आत्मा का मित्र है और आत्मा ही आत्मा का शत्रु है। क्या समझे? जब तुम आत्मा के बारे में जानोगे तब समझ जाओगे कि हम भगवान के भगवान ही हमारा मित्र है भगवान ही हमारा सखा है भगवान ही हमारा आपन अपना है और कोई अपना नहीं जगत सब सपना है हरि ही एक अपना और सब सब सपना बद ये जो दुनिया है ये सपनबद्ध नगरी ये नगरी जो देख रहे हो ये सब सपन का खेल है सपन का खेला सपने खेला दुनिया सब स्वप्न देखे सबाई स्वप्न देखे जाच्छे निरंत स्वप्न का खेला ये वास्तव बात है इसे कभी नहीं भूल रहे थे स्वप्न का खेल है इसलिए जीवन का स्वप्न मत एक आई नहीं अभी हूं अभी नहीं है सारा संसार पीछे रह गया एक मुहूर्त में हम मर गए और सारा संसार जो हम मेरा मेरा कर रहा था वो सब कुछ मेरा नहीं रहा और सारे लोग कोई जो थोड़ा बहुत प्यार करता है वो थोड़ा रोएगा सोचेगा लेकिन कुछ दिन के बाद भूल जाएगा क्योंकि यही दुनिया का दस्तूर है नेचुरल लॉ यही सृष्टि यहीटाई सृष्टि नियम किसी दिन भाबे क्यों चिंता करबे क्यों एक कांदबे क्यों एक भाबे क्यों एक जार स्वार्थ बेशी पूरण है से एक बेशी कांदबे स्वार्थेर जन्य कांदबे क्या बात है कैसे संसार है फिर भी मनुष्य इसी में फंसा हुआ है इतने ही फंसे आजी दो है उधर क्या है उधर क्या है कुछ है मनुष्य यही संसारे यही भावे निरंतर संसार परिक्रमा करे चलो कथा बोले बेशी निरंतर संसार परिक्रमा करे चलो उद्धारे आत्मन आत्मानम आत्मानम नो अवसाद आत्मा के कखनो अवसाद माने दुखी होयो ना दुखी नहीं होना दुखी होयो ना माने दुखी नहीं होना बांग्ला कितना सीधा है थोड़ा समझ लो दुखी होयो ना माने दुखी मत हो होयो ना माने मत हो दुखी मत हो दुखी हो गए तो दुखी रहो भगवान बोलने नहीं आएगा क्यों दुखी हो गुरु बोलेगा आचार्य बोलेंगे गुरुजी बोलेंगे क्यों दुखी हो के क्या फायदा हो रहा है तुमको फायदा हो रहा है दुखी हो के गुरुजी पूछेंगे दुखी हुए तुम्हार की लाभ होच्छे दुखी हुए की लाभ करछो बोल ताले सुखे थाको ध्यान करो मंत्र जप करो साधना करो ताले गुरु की करें बोलें भगवान तो बोलबे ना সেই জন্য উদ্ধার করবেন কে গুরু
गुरु ही उद्धार करता, उद्धार करने वाला गुरु ही है। इसलिए ये जीवन हमें साधना करने के लिए मिला, योग करने के लिए, तपस्या करने के लिए, प्रभु को पाने के लिए, उनके अनुभव करने के लिए, ये हृदय सुंदर बनाने के लिए। जो जितना अपने हृदय को सुंदर बनाएगा, हमार निजे हृदय के हमें जत सुंदर बनाब भगवान तत सुंदर भाव हृदय प्रकट हो। मने रखते हैं हृदय भगवान आविर्भाव तक ही है जब हृदय भगवान आविर्भाव योग्य है। दूर बेला जरा प्रसाद पाचिल निमंत्रण कर ती बोल तोलम मदनलाल जी के बोल अनिल हृदय मन मोर मन वृंदावन। मदनलाल जी के बोल ये चैतन्य महाप्रभु कहते हैं अनिल हृदय मन मोर मन वृंदावन। अन्य का दूसरे का हृदय जो है मन है वो और है, लेकिन मेरा मन वृंदावन है। महाप्रभु कहते मेरा मन वृंदावन। अनिल हृदय मन मोर मन वृंदावन ताहे तुम्हार पदोदय कराहो जदि उदय तभी तुम्हार मने बने एक करी जाए। मन और वन, वृंदावन और मन दोनों एक हो गया। मने बने एक करी जाए दोनों एक हो गया, मन में वन आ गया। और जो मन में वृंदावन को नहीं लाया वो वृंदावन में जिंदगी भर रह के भी कुत्ता का कुत्ता बन के पैदा होगा, सुअर बन के पैदा होगा, बंदर बन के पैदा होगा। जिसका दिल में वृंदावन नहीं आया तो वृंदावन में पैदा होने से मनुष्य होगा दिन रात छल कपट करने का, पांडा बन के लोगों को ठगने का, झूठ बोलने का। हजारों झूठ बोलते हैं साले पांडे, ये साला पांडा सब सभी कुत्ते पिल्ले हैं। इनका कोई सच सच बोलने का कोई साहस नहीं, झूठ मूठ बोल के ना जाने किस किस प्रकार से। बांकी बिहारी का आविर्भाव स्थल और जगह में है, वो कुंड है जहां से प्रकट हुए थे स्वयं बांकी बिहारी। वो कहते यहां से जाओ, यहां बाकी बिहारी प्रकट हुआ था। अभी नहीं, उस दिन नहीं बोला, जब इस दिन गए तो उस दिन नहीं बोला, क्योंकि लोगों ने कहा कि हम तो जानते थे कि बाकी बिहारी का आविर्भाव स्थल ये है, ये कुंड है, और तुम यहां बोलते हो। एखन बोलते ना ये एखने परिक्रमा करे जाओ, भालो भावे सबाई दान करो। कैसे बंदर के पिल्ले, झूठ बोलने वाले बंदर के पिल्ले वृंदावन के सारे पांडे, इनको हम तो ऐसे ही लाउड स्पीकर में गाली देते, प्रवचन में भी गाली देते। साले कुत्ते वृंदावन में रह करके जन्म लिया, झूठ बोलकर जिंदगी में सारा जिंदगी झूठ बोल रहे हो। जीवन का कोई शिक्षा नहीं, दीक्षा नहीं, कोई उदारता नहीं, कोई पवित्रता नहीं। इसलिए अनिल हृदय मन, महाप्रभु कहते हैं उनका हृदय मन और मेरा मन वृंदावन। दूसरों का हृदय और है, मन और है, कुछ और चाहता है और सोचता है, अन्य किछु चाहिए, दिन रात तार पिछने दौड़ाछे। टाका चाहिए, भोग विलासिता चाहिए, सुख सुविधा चाहिए, विषय सम्पत्ति चाहिए, संसार सुख चाहिए, भोग वासना चाहिए, दुनिया। तो अनिल हृदय मन, अन्य हृदय मन एक रकम, किंतु मेरा मन वृंदावन। मेरा मन, मेरे अंदर ही वृंदावन है, हमारे भीतर ही वृंदावन। वृंदावन यदि हृदय मध्य इसे जाए तले वृंद भगवान बोलछेन वृंदावन छेड़े आमी एक पाओ दूरे थाकी ना, तार माने आमार हृदय भगवान थाकते बाध्य। आमार हृदय यदि वृंदावन हो जाए, भाव यदि सुंदर है, रुचि यदि सुंदर है, ध्यान यदि सुंदर सुंदर है, संकल्प यदि सुंदर है, तो हृदय भगवान इसे जाए। क्या समझे? अगर हमारा मन प्राण ध्यान साधना इच्छाएं भावनाएं सुंदर हो गई तो भगवान प्रकट हो जाएंगे, क्योंकि वृंदावन में ही भगवान रहते हैं। भगवान कहते हैं वृंदावन छोड़ के एक पैर भी मैं बाहर नहीं रहता, वृंदावन में ही रहता हूं। भगवान कहते हैं नाहम तिष्ठामि वैकुंठे, नाम ही वैकुंठे तक, वैकुंठे में नहीं रहता। योगी नाम हृदय केशवानंद योग करता है, बोले केशवानंद तुम कितना भी बोलो मैं तुम्हारे अंदर नहीं रहूंगा। मद भक्ता जत्र गायन, मेरा भक्त जहां मेरा गुणानुवाद करता है मैं वहां निरंतर रहता हूं। तो इसलिए मैं भगवान का गुणानुवाद करता हूं, क्योंकि भगवान मेरे साथ रहते हैं।
तो इसलिए ये जीवन का सबसे बड़ी बात है। मद भक्त यत्र तो महाप्रभु कहते हैं मेरो मन वृंदावन, मेरो मन तो दिल को वृंदावन माना है, हृदय के वृंदावन माना था। सुनचे तो सबाई भालो करे सुन, मने बने एक कोरी जानी। गौर सुंदर का कहना है, चेतन महाप्रभु का कहना है, मन और मन को मैं एक ही जानता हूं, एक ही है मेरा मन ही वृंदावन है, वृंदावन ही मन है। मन और वृंदावन में कोई अंतर नहीं, मन और वृंदावन कोनो तफात नहीं, मन वृंदावन मय हो गया, मने मने एक कोरी जानी। ताही तुम्हार पदोदय कराहो जदुदय, यदि मेरे हृदय वन में तुम्हारा चरण प्रकट हो जाए तबे मानूंगा कि तुम्हारा पूर्ण कृपा मेरे ऊपर हुई है। तुम्हारी कृपा तभी मानूंगा जब तुम्हारा चरण मेरे हृदय में प्रकट हो जाए। तो मेरे हृदय में हमार हृदय यदि तुम्हार चरण प्रकटित हो ताहे तुम्हार माने सही हृदय वृंदावनी तुम्हार चरण यदि ताहे तुम्हार पदोदय कराहो यदि उदय तबे तुम्हार पूर्ण कृपा मानी तभी तो आमी बुझबो तुम्हें आमाके पूर्ण कृपा करे छे, है ना? पूर्ण कृपा तो कौन है? उद्धरे आत्मन आत्मानम आत्मानम नो अवसादे आत्मैव आत्मन बंधु आत्मैव रिपुर आत्मना, आत्मा ही आत्मा का मित्र है और आत्मा ही आत्मा का शत्रु है। जब आत्मा को बिगाड़ दिया, दिन रात संसार वासना में फंसे रहे, कई प्रकार की कपट बुद्धि चिंता चेतनाएं भावनाएं है, तो क्या होगा? इसीलिए आत्मा का हम शत्रु बन गए, आत्मार अभी शत्रु हो गया। क्यों? आत्मार उद्धार करार जे रास्ता छिलो सेटाके ना निये आमी विषयेर दिके आमार मन के निये गेलाम, फले कि हलो आमी आत्मार उद्धारकर्ता ना हुए आत्मार शत्रु हुए। आत्मैव रिपुर आत्मना, रिपु माने शत्रु, आत्मैव रिपुर बंधुर आत्मा आत्मनस्तस्य जेनात्मैव आत्मना जिता। भगवान बोलछे जे बंधुर आत्मा आत्मनस्तस्य, बंधु आत्मा मनस्तस्य जेनात्मैव आत्मना जिता, जिनी निजेर प्रवृत्ति के इच्छा के भावना के संकल्प के जिनी जय करेछेन, जिनी जीतेछेन, इंद्रियेर उपरे जय करेछेन, मनेर उपरे जय करेछेन, बुद्धिर उपरे जय करेछेन, এইজন্য জেনাত্মই বর্তনা জিতা অনাত্মনত্ব শত্রুত্বে বর্তে তাত্মই শত্রুব। যদি ইন্দ্রিয়কে জয় করার চেষ্টা জীব না করে, সংসারে ঘুরতে থাকে, বিষয়মুখী মনকে কন্ট্রোল না করে, নিয়ন্ত্রণ না করে, বুদ্ধি দ্বারা চেতনাকে সুন্দর না করে, তাহলে সংসারে অনন্তকাল ধরে ঘূর্ণি ভাগে ঘুরবে, মৃত্যুর পরপারে যাবে না, দুঃখের পরপারে যাবে না, জন্মের পরপারে যাবে না, জন্ম হবে আবার মরবে আবার জন্মাবে, অনন্তকাল ধরে কষ্ট পায়, কষ্টের কোনো শেষ নেই। দুঃখ দ্বারা তো দুঃখকে দূর করা যায় না, ধ্যান দ্বারাই দুঃখকে দূর করা যায়, সেই জন্য ধ্যান। হে মাথা নিচু করে চোখ, হে ঘুম পাচ্ছে? ঘুম পাচ্ছে না? যাও ঘুমো, যাও যাও, ওই কথা তো বসবে না, ওঠো ওঠো, হাঁটো, যাও ঘুমো, একটুখানি এসে বসেছো, আপনি ঘুমস, ঠিক আছে? এদের হরি কথার মধ্যে মন নেই তো, ভাবনাটা এখানে নেই, সব পছন্দ। যারা এই হরি কথা শুনছেন ভালো করে শুনে রাখবেন, মহারাজ বলে যে মন দিয়ে মহারাজের কথা শোনে না, সেগুলো হচ্ছে পছন্দ, বুঝেছেন? বৃন্দাবনের এদেরকেও তাই বলছে, আপনাদেরকেও বলছে, আপনারা ভাববেন মহারাজ ওই শিষ্যদের বলছে, আমাদের বলছে মহারাজ সবাইকে বলে, যে হরি কথার সময় ঘুমিয়েছে,
जो सोवत है सो खोवत है, जो जागत है सो पावत है, जो सोवत। तो ये सो रहा है, देखो ये ठाकुर जी का पूजा करने के लिए इसको भेजा, तो एक डेढ़ घंटा वहां बिता दिया कि सुनना ना पड़े, गुरु जी के सामने बैठेंगे तो गुरु जी पूछेंगे, साला हम नहीं बैठेंगे, कैसे कैसे समय बिता दे, और गुरु जी के सामने जब बैठेंगे तो वहां भी ऐसे कर लेंगे, फिर देख नहीं पाएगा कि हम सो रहे हैं। इस शैतान के पिल्ले हैं, यही जन्य मने रखते हवे ये निजेर भेतरेर बुद्धि, अपने अंदर की बुद्धि को सुंदर करने से तभी जीव का कल्याण होता है। क्या समझे? बुद्धि को सुंदर करना सीखो, भाव को सुंदर करना सीखो। इसलिए जितात्मन प्रशांतस्य परमात्मा समाहितः, जितात्मन आत्मा को जय, आत्मा को शांत होकर के समाधि अवस्था में उदान वायु के द्वारा सांस को लेकर के श्वास में जोड़ दो। जितात्मन प्रशांतस्य, जो इंद्रियों को आत्मा को जय किया उसके भीतर प्रशांत हो गया, माने उसमें तरंग नहीं रहा। काल में यही बात कह रहा था, क्या कह रहा था कबीर ने, क्या कहा बताओ, क्या कहा? मन की तरंग में ए तुम बोलो, मन की शांति, मन की तरंग में बसो गया। दिन भर नहीं बोले ना, तुम तो ऐसे बंदर हो कि दिन भर बोलना नहीं आया, दिन भर इतना बंदर हो, ऐसे बंदर बरकट हो कि दिन भर याद नहीं किया कि गुरुजी अगर पूछेंगे तो रात को क्या जवाब देंगे। मन की तरंग मिटा लो बस हो गया वजन, इसको दिन में याद नहीं किया, दिमाग में कैसे रहेगा? ये कह रही है एक दिन सुना और तुमको बार बार सुना रहे। और एक है दूसरा लाइन, क्या बोला बोलो, दूसरा लाइन क्या बोला? बुरी नियत, तुम्हारे दिमाग में नहीं रहता ना, तुम दिन भर क्या सोचते रहते हो, ये भावना ही नहीं रहती है, ये विचार नहीं रहती है दिमाग में। अरे बोलो क्या बोला था, बोलो, बुरी नियत संभालो बस हो गया। तुम बोलो, तुम सो गए, जगह जगह भी सो रहे हो, सो ना कर, समझ मरकट कहीं का। तो इसलिए मन की तरंग मिटा लो बस हो गया वजन, बुरी नियत संभाल लो बस हो गया वजन। बुरी नियत, ये बात को दिन भर याद नहीं किया, गुरु जी ने मंत्र याद करने को कहा तो वो दिमाग से निकाल गया, बंदरों की तरह, बंदर जैसे उछलता कूदता है, इस पेड़ से उस पेड़, उस घर से उस घर, इस तरह से दिन भर मन को उछलते रहते हो, तो फिर क्या होगा, ज्ञान होगा? गुरु के चरण में आए हो, वृंदावन में आए हो, साधना ठीक से नहीं करोगे तो वृंदावन तुमको नहीं रखेगा, तुमको निकाल देगा। इसलिए सोच लो कि जीवन को सुंदर बनाने के लिए हमको साधना करना जरूरी है और ज्ञान को बार बार याद करना जरूरी है। गुरु जी ने क्या कहा इसको याद करो, नहीं तो ना जाने कैसे जीवन बीत जाएगा। एक लड़की एक दिन सुनी, वो बोल रही है तुमको बार बार रोज बुलाते हैं और तुमको ये बात याद नहीं है, रोज सुन छो मनिरी अरे एक मी से पर बऊ से एकटूखानी हिंदी ते माझे माझे बोलछी ताते से मन को डेके दिए और तुम्हार मन थक से लेखापड़ा हिंदी ते पढ़े বাংলাতে তো পড়ে না, তো বুদ্ধিতে আসে না যে আমি এগুলো গুরুদেব জিজ্ঞেস করলে কি বলবো। পুরি নিয়ত সম্ভারলো বস হো গিয়া বুঝে, ইচ্ছে ইসলিয়ে কেতে প্রশান্ত আত্মা বিগত ভী ব্রহ্মচারী প্রতিষ্ঠিত, মন কো প্রশান্ত জিতাত্মন প্রশান্তস্য, এ শব্দ কিতনে বার ভগবান নে কহা, জিতাত্মন প্রশান্তস্য পরমাত্মা সমাহিতঃ,
जितात्मन माने अपने आत्मा को जय करो, इंद्रियों को जय करो, बुद्धि को जय करो, आत्मा के बुद्धि के प्राण के मन के इंद्रियों के जय करो। जितात्मन प्रशांत परमात्मा समाहित, परमात्मा में समाहित हो, परमात्मा में समाहित हो। की बोले थी? किया, किया? की बोले थी? बोलो की होता की बोल से समाप्रत समर्पण कर समाहित, समाहित माने परमात्मार मध्ये प्रवेश करे जाओ, परमात्मा तुम्हार मध्ये प्रवेश करो, तुम परमात्मा में समाहित हो जाओ, समाहित माने प्रविष्ट हो जाओ, परमात्मार भीतर ही प्रवेश करो, परमात्मा तुम्हार भीतर ही जाओ, तुम्ही परमात्मार मध्ये चले जाओ। केशव आनंद जगन एरकम करछे, तार समस्त चेतना नारायणमय हो जाच्छे, एखान थेके पूरो नारायणी ज्योति जाग्रत होच्छे, चोख बंद करते बहु जन्मेर साधना लागे, किन्तु ए जन्मे तो चेष्टा तो करो, यदि चेष्टाई ना करो एरकम कत जन्म चले जाबे, कोनो उन्नति हबे ना। केशवानंद होते गेले आरो कत हजार जन्म निते हबे तार ठीक नहीं, किन्तु चेष्टा तो करो। कालके रात्रे फोन करेछे एके डेके, एस तारा छिलो रात्रे, कत टाका दिएछे तोमारे? দেখো তাকে ডেকে তুলেছি, তারপরে উঠেছে, ওরে ফোন করছে উঠছে না, আমি ফোন করি তাও উঠেছে, তাও ধরেছে, তাও ডেকেছে। তাহলে তোমরা এইরকম করে এতদিন রামুকে দেইনি, আশ্রমে ভাড়া চলছে, যেই রামুকে দিই দেখো রোজ ভরে যাচ্ছে, তাহলে যোগ্যতাটা লাগে। এই জন্য মনে রাখতে হবে জিতাত্মন প্রশান্তস্য পরমাত্মা সমাহিত, পরমাত্মাতে সমাহিত নিরন্তর চেষ্টা করো, ভগবানে সমাহিত হলে কি হবে, আলস্য চলে যাবে, বুদ্ধি সুন্দর হবে, সংসারে শান্তি আসবে, পতি পত্নীর মধ্যে শান্তি আসবে, আর্থিক উন্নতি হবে, মানসিক উন্নতি হবে, সব উন্নতি হবে। যে ভগবানের ধ্যান করবে তার সব উন্নতি হতেই হবে, তা নাহলে জগতের সাধনা ঋষি বাক্য মিথ্যা হয়ে যাবে। তো এই জন্য মনে রাখতে হবে পরমাত্মা সমাহিত, শ্রীকৃষ্ণ সুখ দুঃখেষু সমসঙ্গ বিবর্জিত, তাহলে সমতাই সম, সমত্বের কথা সব জায়গায় বলা হচ্ছে, কিন্তু সম সুখ দুঃখকে সমান মনে কর, মান অপমানকে সমান মনে কর, সবকুছ সমান ভাবসে দেখো, সুখ দুঃখ, সুখ ভি আ সকতা হ্যায় দুঃখ ভি আ সকতা হ্যায়, শীত সর্দি গরমি যো ভি হো উসকো সমভাব সে সহন কর। শ্রীকৃষ্ণ সুখ দুঃখেষু সম সঙ্গ বিবর্জিত, সঙ্গ মানে আসক্তি, আসক্তি ছোড়কর আসক্তি বর্জন করকে আসক্তি কো ত্যাগ করকে সমাহিত হো যাও পরমাত্মা, আসক্তি ত্যাগ করে সঙ্গ মানে আসক্তি বারবার মনে রেখো, সঙ্গ শব্দের অর্থ হলো আসক্তি ত্যাগপূর্বক পরমাত্মাতে সমাহিত হন, আর আসক্তি ত্যাগপূর্বক সুখ দুঃখকে সমানভাবে দেখো, জগতের ভালো জগতের মন্দ জগতের আপন পর সব কিছুকে শান্ত চিত্তে সমাহিত চিত্তে গ্রহণ কর। এই করতে করতে দেখো ও আবার পৌঁছে দেব ঘুমাও ঘুমাও বাবা কি সুন্দর, ऐसा पिटाई करेंगे सर, मंदिर में जाके सोता रहता है एक डेढ़ घंटा, भोग देने में एक घंटा इतना समय कितना लगता है कभी मूर्ख नहीं। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे धारी गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन जीव की भक्ति योगाश्रम की भक्ति योगाश्रमेर भक्त वृंद की भक्ति योगाश्रमेर हरि कथा की हरि कथा श्रवण करी भक्त वृंद की समस्त वैष्णव वृंद की भक्ति योगाश्रम की हरि नाम संकीर्तन की नाम प्रभु की विदाई गौर हरि जय जय श्री राम श्री गुरुदेव की।